हाय फ्रेंड, आज आए हमारे मारुति सुजुकी ऑल्टो। कस्टमर का कंप्लेन है, इसमें मिसफायरिंग प्रॉब्लम है। आज आपको दिखाएंगे इसमें क्या प्रॉब्लम आ चुकी है। पहले अंदर चलते हैं। अभी हम आ चुके हैं गाड़ी के अंदर। सबसे पहले हम न्यूट्रल गाड़ी को रखेंगे, अभी स्टार्ट करेंगे। आप देख सकते हैं इसमें अभी मिसफायरिंग की बहुत प्रॉब्लम है। अभी आप चेक करवाएंगे, अभी कोई चेकिंग लाइट नहीं है। अभी आपको चेक करवाएंगे इसकी मिसिंग। अभी आप देख सकते हैं इसमें कितनी मिसिंग है। अभी हमारी गाड़ी स्टार्ट है। हमारी गाड़ी में बहुत मिसफायरिंग की प्रॉब्लम है, क्योंकि कस्टमर का कंप्लेन है। कभी कभी ठीक चलती है, कभी कभी इसमें मिसफायरिंग आ जाती है। आज हम इस वीडियो में फिक्स करेंगे इसकी क्या प्रॉब्लम है। अभी पीछे साइलेंसर में दिखाएंगे आपको कितनी मिसफायरिंग है इसमें गाड़ी में। आप देख सकते हैं फ्रेंड इसमें कितनी मिसिंग है साइलेंसर में। पीछे आवाज़ आ रही है धक धक करके, इसमें बहुत मिसिंग है। अभी हम डायग्नोज करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। पहले गाड़ी में चलेंगे। अभी हम आ चुके हैं गाड़ी के अंदर। अभी हम सिस्टम लगाएंगे, इसमें सिस्टम लगा के दिखाएंगे आपको। कोई चेकिंग लाइट, कोई मिसिंग तो नहीं है। ये किस में प्रॉब्लम पहले डायग्नोज करेंगे। सबसे पहला हमारा ओबीडी लग गया यहाँ से। पहले हम गाड़ी को बंद करेंगे। इग्निशन हमारा ऑन रहना चाहिए। अभी हमारा सिस्टम लग गया, इग्निशन हमारा ऑन है। अभी हम रीड फॉल्ट करेंगे, पहले देखेंगे इसमें कोई फॉल्ट नहीं है। नो डीटीसी, कोई फॉल्ट नहीं। अभी हम लाइव डाटा चेक करेंगे इसमें। पहले हम देखेंगे कि कोई लाइव डाटा में दिखाएगा ये मिसफायरिंग प्रॉब्लम। कभी कभी स्कैनर कोई नहीं दिखा पाता, क्योंकि ये OEM स्कैनर नहीं रहता है इस गाड़ी का। अभी हम देखेंगे इसमें कि लाइव डाटा में कुछ नहीं आ रहा है। इसमें रीड फॉल्ट कोई नहीं। क्लियर करके देखेंगे, क्लियर भी किया, नो डीटीसी। अभी हम करेंगे वो गाड़ी को स्टार्ट, देखेंगे क्लियर करने से हमारा कुछ हुआ। गाड़ी में अभी भी मिसफायरिंग है। अभी बाहर चल के दिखाएंगे हम आपको। अभी हम आ चुके हैं गाड़ी के बाहर। अभी हम थोड़ा सा एक्सीलेटर देंगे अंदर से। इसमें बहुत मिसिंग है। आज इस वीडियो में फिक्स करेंगे कि इसकी क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले हम करेंगे इसकी इग्निशन लीड चेक, कौन कौन सी इसमें ख़राब है। पहले हम इसका कपड़ा निकालेंगे। इसमें कोई वर्क नहीं है। सबसे पहले आसान मेथड है ये। दूसरा, इसमें ये काम कर रहा है, इसको निकालेंगे। ये भी काम कर रहा है। फॉल्ट हमारा इसमें निकला। पहले हम चेक करेंगे कि इसकी वायरिंग प्रॉपरली आ रही है। वायरिंग चेक कर, पहले इसकी वोल्टेज देखेंगे। इसकी सिग्नल वायर और 12 वोल्ट करंट आ रही है, और ग्राउंड 12 वोल्ट आ रही है। इसमें चेक करवाएंगे आज। सबसे पहले हम गाड़ी को बंद करेंगे। इग्निशन ऑन होना चाहिए हमारा। कार्बन स्विच चलाएंगे। सबसे पहले हम चेक करेंगे इसमें वोल्टेज क्या आ रही है। जो ये ब्लैक में वाइट है, इसमें 12 वोल्ट करंट आनी चाहिए। जो ब्लैक है वो ग्राउंड रहेगी इसकी। सबसे पहले हम चेक करेंगे इसमें इग्निशन हमारा ऑन है। अंदर से हमारा प्रॉपरली वोल्टेज आ रही है। 13 वोल्ट 12 वोल्ट आ रही है, बिल्कुल क्लियर है। अभी हम चेक करेंगे इसकी ग्राउंड आ रही है। दोनों प्रोब को हम लगाएंगे कपलर में। प्रॉपरली हमारी वोल्टेज आ रही है 12 वोल्ट। करेंगे इसकी सिग्नल वोल्टेज आ रही है 7 और 8 के बीच में आनी चाहिए। ये अभी प्रॉपरली आ रही है। हमारी सिग्नल वोल्टेज भी प्रॉपरली है। इसमें कभी कभी 2-3 तक वेरी करती है। हमारा ये शो हो गया कि हमारा वायरिंग और ACM ओके है। अभी हम चेक करेंगे खोल के। पहले इग्निशन कोयल, फिर स्पार्क प्लग को चेक करेंगे। या अंदर इंजन में कभी कभी इसमें पानी भी चला जाता है, उससे भी प्रॉब्लम आ जाती है। कभी कभी हमारा इंजन में मसला आ जाता है, तब भी मिसफायरिंग गाड़ी करती है। अभी इसको खोल के दिखाएंगे आपको। अभी हम खोल रहे हैं। इसका 10 mm बोल्ट निकल गया इसका। अभी हमारा इग्निशन कोयल आ रही है बाहर। ऐसे हमको लग रहा है इग्निशन कोयल बिल्कुल ओके। पहले हम इसको स्पार्क प्लग खोल के देखेंगे, अंदर कोई मसला तो नहीं है। अभी हम खोल के दिखाएंगे आपको। अभी हम स्पार्क प्लग खोल रहे हैं। अभी हम इसकी हेल्प से हम निकालेंगे बाहर स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग वैसे तो ये ओके है। स्पार्क प्लग में कोई प्रॉब्लम नहीं। ऐसे तो स्पार्क प्लग हमको ठीक दिखता है, क्योंकि अभी बाहर निकाल के इसको दिखाएंगे। इग्निशन कोयल काम कर रही है हमारी। अभी हमने बाहर लगाई इग्निशन कोयल। अभी देखेंगे इसमें करंट आ रही है स्पार्क प्लग में। हमारी इसमें करंट आ रही है
अब अभी स्पार्क प्लग बिल्कुल ओके। अभी हम चेक करेंगे मिसफायरिंग क्यों आ रही है, क्योंकि करंट आ रही है आगे से। पहले हम प्रॉपर तरीके से इग्निशन कॉइल को चेक करेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं लग रही है हमको। इसे खोल के ले लेंगे इसको, इसे रबर भी ठीक है इसमें। पहले हम चेक करेंगे, यहाँ से हमको लग रहा है मेरे ख्याल से एक क्रैक है। क्रैक होने की वजह से मेरे ख्याल से इग्निशन कॉइल ऐसे तो ठीक है, मगर कभी कभी ये बॉडी के साथ करंट फेंक रही है। अभी हम दूसरी लगा के इसमें दिखाएंगे कि क्या प्रॉब्लम है। अभी ये इग्निशन कॉइल हमको लग रही है फॉल्टी, क्योंकि कभी कभी इसमें पानी भी चला जाता है, उससे भी मिसफायरिंग आती है हमारी गाड़ी में। किसी केस में हमारा स्पार्क प्लग भी ख़राब होता है, किसी केस में ये इग्निशन कॉइल भी ख़राब हो सकती है। अभी हम दूसरी इसमें इग्निशन कॉइल ऐड करेंगे, फिर दिखाएंगे आपको कि हमारे मसला अभी क्लियर हुआ। अभी हम स्पार्क प्लग पहले लगाएंगे इसमें। अभी हमारा स्पार्क प्लग लग गया। ये थी हमारी ओल्ड इग्निशन कॉइल, जो यहाँ से ब्रेक थी। ब्रेक होने की वजह से ये करंट फेंक रही थी बॉडी के साथ, उसी केस में हमारी मिसफायरिंग होती थी। अभी हमारे आगे दूसरी इग्निशन कॉइल, अभी इसको लगा के दिखाएंगे कि मिसफायरिंग हमारी क्लियर हुई या नहीं। ये सेकंड हैंड ही है मगर ब्रांड न्यू है। अभी लगा के दिखाएंगे आपको। अभी इसको फिक्स करेंगे, 10 mm बोल्ट से हम टाइट करके ले लेंगे इसको। इससे शो हो जाता है कि स्पार्क खोलने से हमारा कोई आगे हेड में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखी हमको। नहीं तो स्पार्क प्लग में पेट्रोल लगा होगा, इंजन ऑयल लगा होगा, उस केस में भी हमारी मिसफायरिंग होगी। क्योंकि हमें लगी अभी इग्निशन कॉइल ये ख़राब निकली हमारी। अभी हमने इसको लगाया, क्योंकि हम इसमें करंट भी हमने चेक किया, करंट प्रॉपरली आ रही थी। इसमें हमको डाउट जा रहा था इग्निशन कॉइल। हमने जब प्रॉपरली इसको चेक किया, ये यहाँ से ख़राब निकली। अभी हम इसको स्टार्ट करके दिखाएंगे आपको। अभी गाड़ी हमारी प्रॉपरली स्टार्ट है, अभी कोई मिसफायरिंग नहीं। अभी हम थोड़ा सा एक्सीलेटर करेंगे, इसमें देखेंगे कि इसमें मिसफायरिंग पहले से आ रही, जो पहले दिक्कत आ रही थी, अभी चेक करेंगे वो दिक्कत हमारी क्लियर हुई या नहीं हुई। अभी हमारी गाड़ी प्रॉपरली लग रही है, अभी कोई मिसफायरिंग नहीं। अभी हम अंदर चल के देखेंगे, इसमें डायग्नोज करेंगे कि हमारा फॉल्ट जो कोई तो नहीं आया। इसमें चेक करके दिखाएंगे आपको। पहले अंदर चलेंगे गाड़ी के अंदर, फिर दिखाएंगे आपको। अभी हम आ चुके हैं गाड़ी के अंदर। गाड़ी में अभी कोई हमारी चेकिंग लाइट नहीं दिखा रही है। अभी हम स्कैन करके भी देखेंगे, इसमें कोई कोड तो नहीं बना हमारे खोलने से। नो DTC हमारा यहाँ से भी क्लियर है। अभी साइलेंसर से भी चेक करवाएंगे आपको कि पीछे भी पहले मिसफायरिंग आ रही थी। अभी साइलेंसर से भी चेक करवाएंगे आपको हमारी जो मसला था वो क्लियर हुआ या नहीं। अभी हम आ चुके हैं गाड़ी के पीछे साइलेंसर से। अभी हमारी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो चुकी है, कोई मिसफायरिंग नहीं है अभी, क्योंकि इसमें इग्निशन कॉइल में मसला निकला। अभी हमने उसको चेंज किया, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम ओके हो चुका है। अभी इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना, लाइक कर लेना। अभी गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके है, अब इसकी माइलेज भी आ जाएगी बिल्कुल ओके। पिकअप भी है इसमें अब।